चलो अभी बनाते हैं पोटैटो क्रंच, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। सबसे पहले छोटा छोटा साइज का आलू ले लेंगे, बड़ा साइज भी ले सकते हैं लेकिन हमारे वहाँ छोटा है तो छोटा लेंगे, और पतला पतला स्लाइस में कटिंग कर लेंगे। आलू डाल देंगे, हाफ बॉईल कर लेंगे। हाफ बॉईल हो चुका है, कटोरा में निकाल लेंगे, बेसन डाल देंगे, हल्का सा कॉर्नफ्लावर, हल्का नमक और चिली फ्लेक्स डाल देंगे, और हल्दी डाल देंगे, और गरम मसाला डाल के बढ़िया से आलू को मिक्स करेंगे। अच्छा से मिक्स हो चुका है, स्टिक लेंगे और स्टिक में एक एक आलू करके बढ़िया से खोस लेंगे, बारी बारी करके सारा को। तेल डाल देंगे और एक एक करके डाल देंगे फ्राई करने के लिए। 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद चला लेंगे और फ्राई हो चुका है बढ़िया से एकदम। प्लेट में निकाल लेंगे, ऊपर से तंदूरी मेयोनीज और मेयोनीज डाल देंगे। तो टेस्ट करके देखा तो बहुत ही मस्त बना हुआ था।